हेलो तमन्ना जी, प्लीज पिक अप द कॉल। तमन्ना जी, आपका फोन आया है, सो कृपया करके फोन उठाइए और उनसे बात कीजिए। तमन्ना जी, आपके चाहने वाले आपको कॉल कर रहे हैं, सो हल्का सा समय निकाल लीजिए और उनसे बात कर लीजिए। तमन्ना जी, आप कहाँ पर बिजी हो? आपके चाहने वाले आपको कॉल कर रहे हैं, सो कृपया करके फोन उठाइए और उनसे बात कीजिए। हेलो तमन्ना जी, आप क्या कर रहे हो? आप कहाँ पर बिजी हो? सो कृपया करके फोन उठा लीजिए और उनसे बात कर लीजिए और बात कर लीजिए।